हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल में। कैसे हैं आप सब? तो देखिए, यहाँ पे बंदर मछली मार रहे हैं। सब लोग देख सकते हैं आप लोग। ये देखिए कितने बंदर हैं मछली पकड़ने के लिए। देखो, पकड़ पकड़ सब खा रहे हैं। ये देखो, पानी उधरने वाले लगे हैं। सब लोग मिल के मछली पकड़ रहे हैं। देखते हैं क्या कितना पकड़ लेते हैं मछली। एक चला गया, वहाँ हो गया दूसरे और पकड़ने। अच्छा, और बाकी सब इधर उधर पकड़ रहे हैं मछली। यहाँ पे देखो, तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें चैनल को।